Hey guys, welcome back to another video. Hope you all are doing well in your life. तो मैंने जो है फॉग लाइट लगवाए थे और उसके साथ बहुत ज़्यादा ही मतलब बड़ा घपला हो गया और मेरा फॉग लाइट का लेंस जो है वो टूट गया था, मतलब हो गया था। तो आज उसी का कुछ फिक्स निकालेंगे या फिर उस एक लाइट को यहाँ पे लेके आएंगे, जो कि एक बचा हुआ अच्छा खासा लाइट है उसको यहाँ पे लेके आएंगे या फिर खोल देंगे। अब देखना पड़ेगा अभी क्या करते हैं। और जो है मैंने एक मोबाइल होल्डर जो है मंगवाए थे जिसपे मतलब चार्ज भी कर सकते हैं हम। तो आज जो है वो ही सारा मतलब बाइक में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन का काम करेंगे और होपफुली बाइक फिक्स हो जाए। और अगर आप लोगों ने ये विंग्स देखा होगा तो आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि मैंने जो है मिनी कनाट इंस्टॉल करवाए हैं। अगर उसका जो ब्लॉग है आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग देख सकते हो। तो अभी मेरा जो भाई है, हमारा भाई इजाज़ दा, तो इजाज़ दा को मैं मिलने को जा रहा हूँ। तो अभी मैं इजाज़ भैया से मिलूँगा और उनसे थोड़ा सा हाल चाल पूछूँगा कि इसको मैं कैसे फिक्स कर सकता हूँ। तो अभी वही बताएंगे क्या करना है या फिर खोल देता हूँ। चलो देखते हैं। हो जाता लेंस को, अरे विंग्स लगा लो, दुरेशन है विंग्स किरा सा ब्लैक कलर ए की लुक सही से ये सा ये लेफ्ट साइडे बस राइट साइडे बस और सका किरा हे कर दिलो रेड कलर साइड में दिलो थोड़ा बहुत मॉडिफाई मारिছো। लेंस तो की करा जा भाबी आছো। हाँ लेंस खुली दिवने ना कि कौन ये खुली दिवने ना कि कौन हाँ অঁ সেইটোৱে মানে বাইচান্স যদি পানী চানী সোমাই যায় লাইটটো বেয়া হৈ যাব কিন্তু, কাৰণ একো কভাৰে নাই ন এতিয়া। मैं अनबॉक्स करा ही नहीं, अनेक है हाँ मोबाइल होल्डर मोर तो 39-40 है। চাৰ্জিং কৰিব চাৰ্জ কৰিব পাৰিব। এইটো হা কি ক'লা বুজা নাই? সময় কিমান হৈছে? 12টা নাই যাব, 12টা নাই যাব। এইটো ফ্ৰেমত লাগিব। বস্তু লগতে গোটেই সৰঞ্জাম দিলোঁ।
এইটো পুৰা কাপলাৰ আহিছে দেখোন। হা কাটি পেলাই লগাব লাগিব। বা কভাৰো দি দিছে। হা ভাল ন? এইখন নুখোলো ন, থাকক এইখন খুলিব লাগিব। এইখন লগাওঁ লগাওঁ ভাবি আছোঁ, নলগালে লুকটো বেছি ভাল লাগে এইখন। মোৰ পৰা লাগি থাকিলে বেছি ভাল লাগে। হা লাগি থাকিলে বেছি ভাল লাগে। লাগি থাকিলে কোনটো যেন এটা নাট মাৰ কৰিছিলে সেইদিনাখন। হা নাট এটা মাৰ কৰিছিলে যে ভিতৰত। অঁ এইটো ওপৰতো এইটো নট বেয়া আছে। এইটো নাই মই ভাবি আছোঁ ৰাখোঁ নে নেৰাখোঁ এখন। এইকেইটা কিন্তু মজা দিলোঁ কালি, আৰু চবকেইটা ৰেট মাৰি দিছোঁ এতিয়া অলপ অলপ। এইটো ইয়াৰ কানেকশ্যনটোতো ইয়াত দিব লাগিব ন? এইটো ফোন হোল্ডাৰটো ইয়াত আছে নহয়, এইটো ক্লেম তাতে আছে, তাৰে ক্লেম আছে। এইটো ইয়াৰে ক্লেম আছে। এইটো ঐ লুকিং গ্লাছৰ এক্সট্ৰা নাট আছে, নাট বল্ট আছে। এইটো তুমি অকল নাট দিলে নহ'ব, ইয়াত ওপৰত লাগিব, ইমানো থ'ব লাগিব গ্লাছৰ। লোৱা ইয়াতকৈ ডাঙৰটো লাগিব। নাই অঁ আকৌ এইফালে এইটো লাইটটো আনিলেতো এইফালে লাগিব চাগে। লাইটটো ইয়াত আনিলে, লাইটটো যদি ইয়াত আনো, কোনটো লাইট আনিব? এইটো ফগ লাইটটো। অঁ দুটাই লৈ আহিব পা। So hey guys, welcome back to second part of my video। तो जैसा कि आप लोग नोटिस कर रहे होंगे, ये जो है मोबाइल होल्डर लग गया है, और जिस पे जो है अभी मैंने फ़ोन लगा के रखा हुआ है। और ये जो आप वायरिंग देख रहे हो, मतलब इससे हम चार्ज कर सकते हैं। तो ये रहा, इसको मैंने फिट कर दिया। और एक चीज़ आप लोगों को दिखाना है कि मैंने जो वो जो फॉग लाइट था उसके साथ मैंने जो घपला कर दिया था, मतलब खुद हो गया था, तो उसको हमने क्या फिक्स किया, जो कि है एक साइड से हमने उसको ऑफ़ कर दिया, और मतलब उसको खोल ही दिया। मैं उसको खोल के मैंने बैग पे डाल दिया, और एक साइड बस है अभी। तो यही हुआ फिक्स। पहले हम सोच रहे थे कि उसको यहाँ पे फिट करें। आप लोग को रोक के दिखाई देता हूँ। पहले मैंने सोचा कि इसको खोल के यहाँ पे डाल दो, लेकिन भैया ने बोला कि यार बहुत गंदा दिखेगा, तो अच्छा यही होगा कि मैं एक खोल ही दूँ। तो ये खोल दिया मैं इस साइड से, और वही बस एक साइड से है। जो भी हो, ऐसे फूके थे तो भाई कुछ काम तो आए, तो यही है। और वाइजर खोल दिया। आप तो मतलब देखने में तो मिल ही होगा। तो वाइजर खोल दिया मैंने, उस साइड का जो है वाइजर खोल दिया, फिर एक साइड का फॉग लाइट खोल दिया, और ये जो है ये नट से मैंने फिक्स कर दिया है इसको। अभी रिकॉर्ड भी कर रहा है मुझे। तो यही है आज का वीडियो। मॉडिफिकेशन काम पे जो घपला होकर रखा था, तो उसको थोड़ा सा फिक्स किया है बस। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। थैंक यू सो मच, बाय बाय।